नमस्कार दोस्तों, हमारा आयुर्वेदिक यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये बारिश का मौसम चल रहा है आजकल। दोस्तों, हर घर में सर्दी, जुखाम, खांसी या ठंडी लगकर बुखार आना या 2 से 3-4 दिन आप लोग इलाज भी करवा चुके हो, इसके बाद भी बुखार ठीक नहीं हो रहा है। बार बार पलट के बुखार फिर से आ रहा है दोस्तों। खूब ठंडी भी लग रहा है या इधर किधर घूमने जाने से पानी में भीग गए, भीगने के बाद सर्दी जुकाम हो गया है, बुखार आ गया है, ठंडी लग रहा है दोस्तों। उसके लिए दोस्तों एक दवा लेके आए हैं। बहुत ज़बरदस्त दवा है जे बारिश के मौसम की, महासुदर्शन काढ़ा। ये दोस्तों डाबर का एक बेस्ट प्रोडक्ट है। ये दोस्तों डाबर का महासुदर्शन काढ़ा टॉनिक के रूप से मिलता है दोस्तों। इसका पाउडर भी आता है। हल्का कड़वापन रहता है ये दवा, पर मलेरिया, टाइफाइड, मलेरिया, सर्दी जुकाम, खांसी, वायरल फीवर में भी बहुत मदद करता है दोस्तों। इसको एक बार ज़रूर पी के देखिएगा। ये डाबर कंपनी का भी आता है दोस्तों और बैद्यनाथ कंपनी की भी आता है। ये महासुदर्शन काढ़ा, इसका कीमत है दोस्तों 450 ml का कीमत है 245 रुपये। इसका दोस्तों बहुत अच्छा रिजल्ट है, आप इसका ज़रूर इस्तेमाल करिए। ये मौसम के कारण जो भी बुखार आता है, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है दोस्तों। इसका खाने के नियम है दोस्तों, सुबह खाली पेट 15 ml दवा, 15 ml पानी। शाम को दोस्तों खाना खाने के पहले 15 ml दवा, 15 ml पानी। और छोटे बच्चों को दोस्तों 5 ml दवा, 5 ml पानी। छोटे से लेके बड़े तक सब कोई दोस्तों यूज़ कर सकते हैं। कोई साइड इफेक्ट नहीं है दोस्तों। एक बार ज़रूर इस्तेमाल करिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।